आज था हमारे जर्नी का डे 4। सुबह सुबह हम जल्दी उठ गए, फ्रेश होके नए कपड़े पहन के सीधा निकल पड़े मंदिर के लिए। मंदिर के बाहर से प्रसाद लिया और लाइन में खड़े हो गए। अराउंड 5:45 में हमें बद्रीनाथ धाम बाबा के दिव्य दर्शन हुए। दर्शन करके जैसे ही मंदिर के बाहर आए, हमने डिसाइड किया कि अब चलेंगे नारायण चरण की तरफ। मंदिर के साइड से ही ट्रैक स्टार्ट किया और बस 35 मिनट चलने के बाद ही हम पहुंच गए हनुमान गुफा। यहाँ एक छोटा सा हनुमान जी का मंदिर है और यहाँ का एटमॉस्फेयर एकदम डिवाइन। हनुमान मंदिर से 25 मिनट और चढ़ाई के बाद हमें मिला एक हिडन जेम, यहाँ का गुप्त गंगा। एक गुफा टाइप जगह है जिसके अंदर गंगा जी का दर्शन होता है। एकदम मैजिकल फील हुआ। और 20 मिनट की खड़ी चढ़ाई के बाद हम फाइनली पहुंच गए नारायण चरण, जहाँ कहा जाता है कि भगवान नारायण ने पहली बार धरती पे अपने चरण यही रखे थे। वहां बैठकर मेडिटेशन किया, नेचर को फील किया और बहुत सारी पिक्चर्स क्लिक करी। लगभग 1 घंटा स्पेंड करने के बाद हम नीचे लौट आए। मार्केट में ही लंच किया और वापस स्टे में चले गए रेस्ट करने। शाम को निकले बद्रीनाथ मार्केट एक्सप्लोर करने। यहाँ के ट्रेडिशनल कपड़े, पूजा के सामग्री और लोकल कुजीन्स के मज़े ही अलग थे। थोड़े बहुत स्ट्रीट फूड भी ट्राई किया। शाम को एक्सप्लोर करके अराउंड 8 बजे हम लौट आए अपने स्टे में। डिनर कॉम्प्लीमेंट्री था तो वही खाना खाए और नेक्स्ट दिन का प्लान बनाने लगे। हमारे नेक्स्ट डे का प्लान बना ट्रैक टू वसुधारा फॉल्स एंड एक्सप्लोरिंग द माना गांव।